मैं एसी हूँ, मुझे हवा चाहिए, जेल नहीं। ऊपर कबर्ड लगा दिया, फिर बोलते हो कूलिंग कम है। मेरी हाइट गलत हुई ना, पूरा रूम सफर करेगा। मैं कॉपर पाइप हूँ, मुझे सीधा रखो। ज्यादा जॉइंट दिए तो गैस रो देगी। मैं छोटा हूँ पर काम बड़ा करता हूँ। मैं ड्रेन पाइप हूँ, मुझे ग्रेविटी चाहिए। सीधा नहीं दिया तो पानी रूम में आ जाएगा। फिर बोलते हो एसी लीक कर रहा है। गलती तुम्हारी, बदनाम मैं आउटडोर यूनिट हूँ, मुझे हवा लेने दो। बालकनी को स्टोर बना दिया, फिर बोलते हो कूलिंग काम। मैं हीट बाहर निकलता हूँ, ड्रामा अंदर मत भेजो। स्पेस दोगे तो मैं भी फुल पावर दूंगा। मेरे सीने में ठंडक है, पर बिजली का बिल देखकर तेरे सीने में आग लग जाएगी। अगर बात समझ में आई हो तो शेयर करो अपने उस दोस्त के साथ जो दिन भर मुझे चलाता है।